Hello student, again welcome to eClassroom.in. So, I'm a lecture one le polythile, electrostatics kona, charge of characteristics, charge of property, electrification, etio ame polythilu. So, aji ame polybu, Coulomb's law. So, aji amar content hala, what is Coulomb's law? Then, what is its limitation? Then, what is its characteristics? Then, I am going to superposition principle. Okay? So, Coulomb's law for electrostatics kon kouji? The statement kon kouji? Na se kouji, the force of attraction or repulsion in between two charge is directly proportional to the product of two charges and it inversely proportional to square of distance in between them. Okay. The force of attraction or repulsion in between two charges is directly proportional to the product of two charges and it inversely proportional to the square of distance in between them. So, that is the statement of Coulomb's law. So, ye jo statement da douji, taku ame explain kariba. Kahi amu CHS re jo question aschi, to question ko ji state and explain Coulomb's law. Tale prathame tara statement lekhiba, tape taku ame kon kariba, explain kariba. तो एबे मु ताको एक्सप्लेन करू छी तो एक्सप्लेन करबा पूर्वरु हमको दुईटा चार्ज नबा दरकार तो गुटे चार्ज मु नेमी Q1 आउडे मु चार्ज नेबी Q2 लेट दिस इज द चार्ज Q1 एंड अनदर चार्ज दैट इज योर Q2 दुईटे चार्ज भीतर सेपरेशन मु केते नेली R से कहू जी जदी दुईटा चार्ज लाइक चार्ज थिबे बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज हमें जानी जू यदि दुईटि चार्ज लाइक चार्ज थिबे तो रिपेल करिवे दुईटा चार्ज अनलाइक चार्ज थिले अट्रैक्ट करिवे तो तांको भीतर दुईटा चार्ज भीतर अट्रैक्टिव फोर्स होई पारे कि रिपल्सिव फोर्स रही पारे जो फोर्स रहूजे सेही फोर्सटा कोन कहूजे ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रोडक्ट ऑफ टू चार्जेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस इन बिटवीन देम अकॉर्डिंग टू योर कूलम्स लॉ और ताको मु लेखि पारि मे गुटे लाइन ले दैट इज इक्वल टू f प्रोपोर्शनल टू q1 इनटू q2 बाय केते r स्क्वायर और दैट सिंपलाइज टू अवॉइड द प्रोपोर्शनल आई एम जस्ट यूजिंग अ प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट दैट इज योर k सो f इक्वल टू k इनटू q1 इनटू q2 बाय केते लेखिलि मो r स्क्वायर होयर k टा को हमें कोन कहबा ना k टा को हमें कहबा प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट ए प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट तरी मु लेखि दउ छी के टा कोन ना के इज योर प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट और सिंपली मु कोन कहू छी कांस्टेंट तो सेई के टा डिपेंड करे कहा उपरे ना सिस्टम ऑफ यूनिट एवं आउ कहा पर डिपेंड करे ना मीडियम उपरे डिपेंड करे तो प्रथमे मु नहु छी जे एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट पई के र एक्सप्रेशन कोन हबो एवं सीजे सिस्टम ऑफ यूनिट पई के र एक्सप्रेशन कोन हबो सेटा को हमें वर्तन लिखिबा तो एबे मु कोन कहली मु वर्तन के रो वैल्यू एसआई सिस्टम रे कोन होबो सीजे सिस्टम रे कोन होबो प्रथम जाऊ जे मु एसआई सिस्टम बाय एसआई यूनिट रे से को जे के रे एक्सप्रेशन हला के इज इक्वल टू 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन जार यूनिट हला न्यूटन इनटू मीटर स्क्वायर बाय कूलम स्क्वायर 1 by 4 pi epsilon. Where epsilon ta kona? Na epsilon formula hala epsilon naught into epsilon r.
epsilon equal to epsilon naught into epsilon r. Epsilon को कौन कौन थी ना electric permittivity epsilon naught को हमें कौन कहिबा absolute electric permittivity जार value ला 8.854 10 to the power minus 12 coulomb square by newton into meter square. Okay. जेमती हमें न्यूटन्स लॉ ग्रेविटेशन जो कैपिटल जीरो वैल्यूटा एसआई सिस्टम पई किछि थिला सीजीएस सिस्टम पई किछि थिला स्टैंडर्ड वैल्यू थिला सेमते एप्सिलॉन नॉट रो वैल्यू एसआई सिस्टम पई ता वैल्यू आला 8.854 10 टू द पावर -12 कूलम्ब स्क्वायर बाय न्यूटन इनटू मीटर स्क्वायर एवं से एप्सिलॉन नॉट रो डायमेंशन केते ना डायमेंशन आला m-1 l-3 दैट इज योर t4a2 that is the dimension of epsilon naught. Okay, epsilon r kona nala relative electric permittivity, relative electric permittivity ba taku in generally taku bhi ame koi pariba that is your dielectric constant, dielectric constant. So that is the expression for epsilon. So epsilon ro unit kon asibo na epsilon unit hela same as the unit of epsilon naught coulomb square by newton into meter square. Epsilon 0 ro unit hela coulomb square by newton into meter square. Epsilon b same unit. Epsilon r hela it has no unit, no dimension, no unit and no dimension. Okay. तो एप्सिलॉन आर किछ यूनिट नाही किछ डायमेंशन नाही तो क्वेश्चन मेले पचारे दे व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एब्सोल्यूट इलेक्ट्रिक परमिटिविटी तले हमको लिखियार होची दैट इज 8.854 * 10 टू द पावर -12 कूलम स्क्वायर बाय न्यूटन मीटर स्क्वायर बेले बेले पचार दे एप्सिलॉन नॉट डायमेंशन केते तो लिखिवो m-1 l-3 t4a2 तो 1 मार्क क्वेश्चन आसी जेबी लास्ट इयर आसी क्वेश्चन एथरे क्वेश्चन आथला लास्ट इयर क्वेश्चन थिला 1/4 पाई एप्सिलॉन 0 वैल्यू केते थिला ओके हमें ता पाकू जीवा केमती फाइंड करिया तो ये है तुम्हारा एप्सिलॉन रो एक्सप्रेसर एबे हमें देखिबा जो एप्सिलॉन आज डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट बा रिलेटिव इलेक्ट्रिक परमिटिविटी यार वैल्यू कहां पर डिपेंड करे ना यार वैल्यूटा मीडियम ऊपर डिपेंड करे मीडियम ऊपर डिपेंड करे ता माने कोनो ना मो एप्सिलॉन आर रो वैल्यू एयर बा फ्री स्पेस पई निया जाउ जे द वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन आर फॉर एयर एंड फ्री स्पेस एंड फ्री स्पेस बादा को हमें वैक्यूम कोई परिवा ता पय हमें वैल्यू केते नबा 1 एप्सिलॉन आर रो वैल्यू फॉर अदर मीडियम एक्सेप्ट एयर फ्री स्पेस आउ जे कोनसी मीडियम पय एप्सिलॉन आर रो वैल्यू केते आसीबो ना वैल्यूटा ग्रेटर देन केते आसीबो 1 फॉर एग्जांपल एप्सिलॉन आर रो वैल्यू वाटर पय केते ना किछि बोले लेखु जे 80 किछि बोले लेखु जे 81 तो मु सिंपली मु 80 नेउ छी द वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन आर फॉर वाटर पई केते 80 ओके तो जहा भी तुमको जो मीडियम देथिबो से मीडियम तुमको एप्सिलॉन आर वैल्यू गिवन थाय ते हेते ता पई किछि ओरी होवर नै ओके तले हेले एप्सिलॉन आर वैल्यू एबे मु कहिमी जे के रे एक्सप्रेशन हमें कोन जानि जो 1/4 पई एप्सिलॉन बम मुता को लिख परमी 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट इनटू एप्सिलॉन आर तो एप्सिलॉन आर वर्तमान जे हमें को मीडियम पाई नवा यदि मो एयर मीडियम पाई बा फ्री स्पेस पाई मु नेबी तले एप्सिलॉन आर रो वैल्यू केते पुट करिबा ने एप्सिलॉन आर रो वैल्यू एयर बा फ्री स्पेस पाई केते 1 तले मु 1 पुट करली तो आसला केते को 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट तले के रे एक्सप्रेशन ता हमें एयर मीडियम बा फ्री स्पेस रे केते पाइले 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट यदि हमें समस्त स्टैंडर्ड वैल्यू हमें पुट करिवा फाइनली सॉल्व करले आंसर आसीबो 9 × 10⁻⁹ यूनिट हबो न्यूटन इनटू मीटर स्क्वायर बाय केते कूलम स्क्वायर दैट इज द स्टैंडर्ड वैल्यू ऑफ 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट जो हम कहथि लास्ट ईयर क्वेश्चन थिला जे व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 1/4 पाई एप्सिलॉन 0 इन एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट तले सिंपली हमको लिखिवार थिला 9 × 10⁻⁹ न्यूटन इनटू मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर ओके तो ये हे गेला तुमरो को सिस्टम पई देखिलो हमें एसआई सिस्टम ऑफ यूनिट पई तो एथिरे बेसिक
कॉन्सेप्ट कौन रहूँ जी देखो पुनी मु प्रथम एक्सप्रेशन को जाऊँ जी कूलम्ब फोर्स पाख को जाऊँ जी तो कूलम्ब फोर्स रे आमे जानिलु जे एफ रो फॉर्मूला हला के इनटू क्यू वन क्यू टू बाय केते आर स्क्वायर एफ इक्वल टू के इनटू क्यू वन इनटू क्यू टू बाय आर स्क्वायर बामुदा को लिख परिमे एफ इक्वल टू इन प्लेस ऑफ के 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन एप्सिलॉन बात अकुम लिख परिमे एप्सिलॉन नॉट इनटू एप्सिलॉन आर क्यू वन इनटू क्यू टू बाय मो केते लिख परिमे आर स्क्वायर एबे मते को एफ आउ एप्सिलॉन आर भितरे को रिलेशन आसिला इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्लियर धरा जो बर्तन मु प्रथम केस रे मु को मीडियम नउ जे एआर मीडियम नउ जे एआर मीडियम केस रे मु फोर्स एफ टा को मु लिखली एफ एआर तले एफ एआर इज इक्वल टू मु केते लिखमी को ना 1 यदि बर्तन मु नै जेमी वाटर मीडियम पई फोर्स एफ टा को मु लिखली एफ वाटर तो एफ वाटर वैल्यू केते लको 1 बाय वाटर वैल्यू एप्सिलॉन आर वैल्यू फॉर वाटर पई केते 80 तो एबे मते को एयर आउ वाटर केस रे फोर्स टा अधिका ना एयर रे फोर्स टा अधिका काठार अधिका वाटर थार अधिका केते टाइम्स अधिका 80 टाइम्स तले आज टू आमे जानिलु जदी दीटा चार्ज भितरे एयर मीडियम रही थाए एवं सेई एयर मीडियम को जदी आमे रिप्लेस करबा बाय अनदर मीडियम बाय एनी डाइइलेक्ट्रिक मीडियम तो तांको भितरे जो फोर्स टा इनिशियली थिला सेई फोर्स टा कोन करबो डिक्रीज कर जाय केते टाइम डिक्रीज करबो ना जति को एप्सिलॉन आर वैल्यू गिवन थिबो यदि मु वाटर ऐड करमी तो केते